अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। आज का हमारा टॉपिक है सेकेंड ईयर बायोलॉजी के 15वें चैप्टर से नेचर ऑफ एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स टू हैबिटेट। तो आज हम इस टॉपिक को देखेंगे। ये टॉपिक काफ़ी दफ़ा पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर आ चुका है, लेकिन यहाँ से शार्ट और मारूजियाँ जो हैं वो ज़्यादातर बनती हैं। तो आप लोग देखें कि नेचर ऑफ एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट टू हैबिटेट, इसका मतलब क्या है कि हैबिटेट के लिहाज से जहाँ पे एनिमल्स रह रहे हैं तो उस जगह के लिहाज से जो वहाँ पे एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट बनेंगे उनकी नेचर कैसी होगी, ये हमें देखना है। तो हैबिटेट के लिहाज से अगर हम एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट को देखें तो उनकी 3 टाइप्स हैं: अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड। मतलब नाइट्रोजनस वेस्ट को खारिज करना है एनिमल्स ने, तो हैबिटेट के लिहाज से अमोनिया की सूरत में भी खारिज करते हैं, यूरिया की सूरत में भी खारिज करते हैं, यूरिक एसिड की फॉर्म में भी खारिज करते हैं। अब हम ये देखेंगे अमोनिया की सूरत में कहाँ पे खारिज करेंगे, किस हैबिटेट में, यूरिया की फॉर्म में किस हैबिटेट के अंदर खारिज करेंगे, यूरिक एसिड की फॉर्म में कहाँ पर जो है एनिमल्स जो है एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट को खारिज करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, हमारे पास है अमोनिया। तो लाजमी तौर पर आप ध्यान में रखेंगे कि अमोनिया जो है उसको हम क्या करते हैं, कैप्ट करते हैं। अमोनिया इज कैप्ट एज एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट, कि अमोनिया को एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट के तौर पर कब लिया जाता है, किस माहौल में लिया जाता है। तो आप लाजमी रखेंगे एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट इन हाइपोटोनिक इन्वायरमेंट। हाइपोटोनिक इन्वायरमेंट, इसका मतलब क्या होगा कि अगर जो माहौल है वो हाइपोटोनिक है, पानी ज़्यादा है, मतलब वहाँ पे जो H2O है, पानी का लेवल जब ज़्यादा होगा तब जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट हैं वो किस फॉर्म में खारिज होंगे, अमोनिया के फॉर्म में। इसी तरह अगर हम मज़ीद इसको आगे लेकर जाएं तो आप लोग लाजमी तौर पर ध्यान में रखेंगे कि अमोनिया जो है, ये जो अमोनिया है, दरअसल अमोनिया क्या है, इज़ मोस्ट टॉक्सिक सब्सटेंस। ये बहुत ज़्यादा जहरीला सब्सटेंस है, इसी वजह से इसको बॉडी से रिमूव करना लाजमी होता है। अब हम ये देखें कि ये जो आपके पास अमोनिया है, ये अमोनिया क्या करता है, डिज़ोल्व हो जाता है, हल हो जाता है किस चीज़ के अंदर, डिज़ोल्व्ड इन बॉडी फ्लूइड्स। जो बॉडी के फ्लूइड्स हैं जैसे कि ब्लड वगैरह, तो उनके अंदर ये बड़ी तेज़ी से हल हो जाएगा और बॉडी को क्या करेगा, नुकसान पहुंचाएगा। इसी वजह से इसको रिमूव करना क्या होता है, लाजमी होता है। तो हम लिखेंगे देयरफॉर इट मस्ट बी रिमूव्ड, इट मस्ट बी रिमूव्ड, कि इसको लाजमी तौर पर क्या कर देना चाहिए, रिमूव कर देना चाहिए। अब हम ये देखेंगे कि इसको खारिज करने के लिए, अमोनिया को खारिज करने के लिए लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर चाहिए होता है। और वाटर की मिकदार अगर हम देखें कि हमारे पास जो वाटर की मिकदार है वो तकरीबन 500 ml ऑफ वाटर, 500 ml ऑफ वाटर के पानी का तकरीबन 500 मिलीलीटर हमें चाहिए होता है, क्या करने के लिए, टू एक्सक्रीट, खारिज करने के लिए। किस चीज़ को खारिज करने के लिए, 1 ग्राम ऑफ अमोनिया नाइट्रोजन, के जो नाइट्रोजन है जब वो अमोनिया की फॉर्म में खारिज होगा तो उसके 1 ग्राम को खारिज करने के लिए जो है कितना वाटर दरकार है, कितना पानी चाहिए। तो आप लोग लाजमी तौर पर ज़हन में रखेंगे 500 ml। ये MCQs जो है आपने लाजमी तौर पर ध्यान में रखना है। इसका मतलब क्या होगा कि अगर ज़्यादा पानी होगा, पानी अगर ज़्यादा होगा तब नाइट्रोजन अमोनिया की फॉर्म में खारिज होगा। और ज़्यादा पानी कहाँ पर होता है, हाइपोटोनिक इन्वायरमेंट में। इसका मतलब क्या है कि अगर पानी की मिकदार होगी ज़्यादा तब उस हैबिटेट के अंदर जहाँ पे पानी ज़्यादा है वहाँ पे अमोनिया की फॉर्म में नाइट्रोजन को क्या किया जाता है, खारिज किया जाता है। इसी तरह अगर हम मज़ीद बात करें कि हमारे पास वो एनिमल्स जो खारिज करते हैं, वो एनिमल्स जो खारिज करते हैं, एनिमल सेक्रीटिंग ऑफ अमोनिया, वो एनिमल्स जो अमोनिया को खारिज करते हैं एज एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट के तौर पर जो अमोनिया को खारिज करते हैं, उन एनिमल्स को हम क्या नाम देते हैं, अमोनोटैलिक। उनको हम क्या नाम देते हैं, अमोनोटैलिक। और इसी तरह वो एनिमल्स तो अमोनोटैलिक हुए। अब ये जो प्रोसेस होगा,
ये जो प्रोसेस होगा उस प्रोसेस को हम क्या नाम देंगे? अमोनोटैली। अमोनोटैली। तो ये आपके पास है अमोनिया। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट किस चीज़ की? यूरिया की। कि हम देखेंगे कि यूरिया जो है वो किस माहौल के अंदर जो है खारिज होगा एज एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट के तौर पर। तो हम देखते हैं, तो यहाँ पे आप देखें कि द एनिमल्स लिविंग इन लो सप्लाई ऑफ वाटर। एनिमल्स, कौन से एनिमल्स? एनिमल्स लिविंग इन लो सप्लाई ऑफ वाटर, जहां पे पानी की मिकदार क्या होगी? कम होगी, वहां पर नाइट्रोजन को खारिज किया जाता है इन द फॉर्म ऑफ यूरिया। तो अब हम मज़ीद अगर देखें कि आपके पास जो यूरिया है उसको खारिज करने के लिए कम पानी चाहिए, लेकिन अमोनिया को खारिज करने के लिए ज़्यादा पानी चाहिए। अब अमोनिया को खारिज करने के लिए ज़्यादा पानी चाहिए, लेकिन ये ऐसा माहौल है जहाँ पे पानी की मिकदार कम है। तो पानी की मिकदार कम है तो अमोनिया जो है वो खारिज नहीं होगा। इसी वजह से अमोनिया को जो है वो कन्वर्ट किया जाएगा जहाँ पे लो सप्लाई ऑफ वाटर होगी। तो अमोनिया जो होगा, तो इसको आपने लाजमी तौर पर ज़हन में रखना है, अमोनिया जो है उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है किस चीज़ के अंदर? यूरिया के अंदर। अब आप लोग बताएंगे कि इसको अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट करने का जो साइकिल है उसको हम क्या बोलते हैं? यूरिया साइकिल का नाम देते हैं। इसका मतलब क्या है कि अगर पानी ज़्यादा है तब अमोनिया की सूरत में खारिज होता है नाइट्रोजन। इसी तरह अगर पानी कम हो गया है तब अमोनिया को कन्वर्ट किया जाता है नाइट्रोजन साइकिल की मदद से यूरिया में। यूरिया जो है फिर वो क्या किया जाएगा? खारिज किया जाएगा। किस माहौल में? जब पानी की मिकदार कम होगी। अब इस प्रोसेस को, इस साइकिल को क्या नाम देंगे जिसकी मदद से अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट किया गया है? तो हम उसको नाम देते हैं यूरिया साइकिल का। इसी तरह अगर हम मज़ीद देखें कि आपके पास जो यूरिया है ये लेस टॉक्सिक है, लेस टॉक्सिक, कम जहरीला है एज कंपेयर टू अमोनिया। के अमोनिया के लिहाज से यूरिया जो है वो लेस टॉक्सिक है। अब लेस टॉक्सिक क्यों है? क्योंकि यूरिया को कम पानी चाहिए। तो आप लोग लाजमी ध्यान में रखेंगे कि 50 ml चाहिए किस चीज़ का? ऑफ वाटर। किस चीज़ के लिए? टू एक्सक्रीट, खारिज करने के लिए। किस चीज़ को? 1 ग्राम ऑफ यूरिया नाइट्रोजन। के यूरिया की सूरत में जो नाइट्रोजन होगी उसको, उसके 1 ग्राम को खारिज करने के लिए कितना पानी चाहिए? 50 ml। इसी वजह से कहते हैं कि यूरिया जो है वो लेस टॉक्सिक है अमोनिया की निस्बत। और यूरिया कब खारिज होगा? तब जब पानी की मिकदार जो है वो कम होगी। अब यहाँ पे जो एनिमल्स थे जो खारिज कर रहे थे अमोनिया को, उनको हम अमोनोटैलिक कहेंगे। इसी तरह ऐसे एनिमल्स जो खारिज करते हैं किस चीज़ को? यूरिया को, उनको हम क्या बोलते हैं? यूरियोटैलिक का नाम देते हैं। और ये जो प्रोसेस होगा, जो एनिमल्स होते हैं उनको हम यूरियोटैलिक कहते हैं और प्रोसेस यूरियोटैली कहलाता है। ये आपके पास था यूरिया। अब हम बात करते हैं लास्ट पे यूरिक एसिड की। तो वो एनिमल्स जो इंतहाई शॉर्टेज ऑफ वाटर, मतलब जहाँ पे पानी शदीद कमी होगी पानी की, वहाँ पे जो जानवर रहेंगे वो यूरिक एसिड की फॉर्म में अमोनिया को खारिज करते हैं। अब इट रिक्वायर लेस अमाउंट ऑफ वाटर, इसको पानी की इंतहाई कम ज़रूरत होती है। इसी वजह से अगर हम बात करें कि 1 ml पानी चाहिए 1 ग्राम यूरिक एसिड के अंदर जो अमोनिया है उसको खारिज करने के लिए। यहाँ पे जो एनिमल्स होते हैं वो यूरिकोटैलिक कहलाते हैं और प्रोसेस जो है वो यूरिकोटैली कहलाता है। अब इसी तरह अगर हम देखें कि हमारे पास ये जो नाइट्रोजनस वेस्ट बनते हैं बॉडी के अंदर, वो बनते कहाँ से हैं? तो बॉडी के अंदर जो प्रोटीन्स होते हैं उनसे अमीनो एसिड्स बनते हैं, न्यूक्लिक एसिड से नाइट्रोजनस बेसिस। अब यहाँ से और यहाँ से दोनों में से इमाइनो ग्रुप को निकाला जाता है। अब इमाइनो ग्रुप जो है, ये जो इमाइनो ग्रुप होगा उसमें से अमोनिया की सूरत में जो है, जो नाइट्रोजन अमोनिया की सूरत में खारिज होगा वो इन जानवरों के अंदर खारिज होगा, जो यूरिया की सूरत में खारिज होगा वो इन जानवरों के अंदर, जो यूरिक एसिड की सूरत में खारिज होगा वो इन जानवरों के अंदर खारिज होता है। इनके नाम आप देखें, मोस्ट एक्वेटिक एनिमल्स जिनके अंदर बहुत सारी फिशेस शामिल हैं ये अमोनिया की सूरत में खारिज करती हैं। मैमल्स, एम्फीबियंस, शार्क्स और कुछ बोनी फिशेस जो हैं ये यूरिया की सूरत में खारिज करती हैं। बर्ड्स, परिंदे जिनको आप कहते हैं, इंसेक्ट्स, रेप्टाइल्स और लैंड स्नेल जो है वो यूरिक एसिड की फॉर्म में जो है वो खारिज करते हैं किस चीज़ को? नाइट्रोजन को। तो ये आपके पास शॉर्ट क्वेश्चन में भी आ सकता है कि अमोनिया का फार्मूला लिखें, यूरिया का फार्मूला लिखें और यूरिक एसिड का फार्मूला लिखें। इसी तरह अगर हम मज़ीद बात करें, अगर हम बात करें एवोल्यूशनरी सिग्निफिकेंस के ये जो तरीक़ाकार है इसका एवोल्यूशन के अंदर क्या किरदार है, तो आप देखें
तो आपकी बुक के अंदर जो 2 लाइनें लिखी हुई हैं उनमें तारीफ़ें लिखी हुई हैं किस चीज़ की, यूरियोटैली और यूरिकोटैली की तारीफ़ें लिखी हुई हैं। तो वो बुक से आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने पहले ही बता दिया है कि यूरियोटैली का क्या मतलब होगा कि वो प्रोसेस जिसकी मदद से जो एनिमल्स हैं वो यूरिया को खारिज करते हैं उनको हम यूरियोटैली कहते हैं, और यूरिक एसिड को खारिज करेंगे उनको हम यूरिकोटैली कहेंगे। तो इन प्रोसेस की मदद से हुआ क्या है कि फॉर एग्जांपल पहले जो जानवर थे वो ज़्यादा पानी वाले माहौल में रहते थे, अमोनिया को खारिज करते थे। अब पानी की कमी हो गई तो उन्होंने कन्वर्ट हो गए वो किस चीज़ में, यूरिया को खारिज करने वाले हो गए। जब फिर पानी की कमी होगी तो फिर वो यूरिक एसिड की फॉर्म में जो है वो खारिज करने लगे। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर ये प्रोसेस ना होता यूरियोटैली और यूरिकोटैली वाला या अमोनोटैली वाला, तब जो है एनिमल्स जो हैं उनके अंदर एवोल्यूशनरी हिस्ट्री ना होती, मतलब एडाप्टेशन ना आती। जब एडाप्टेशन ना आती तो वो मर जाते। इसका मतलब क्या हुआ कि एवोल्यूशन के अंदर भी जो है इन चीज़ों ने अहम किरदार अदा किया है। आई होप टॉपिक आपको समझ आ गया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।